आइए ये आए हैं हमारे नए YouTube वीडियो पे जियो वाले कैसे अपना साउंड फिक्स करें बिना VPN के PUBG में। आइए इसके लिए आपको सेटिंग्स में आना है, उसके बाद सर्च करना है यहाँ प्राइवेट DNS। ये प्राइवेट DNS हमने सर्च कर लिया, यहाँ प्राइवेट DNS आ गया, इस पर टैप करना है और प्राइवेट DNS प्रोवाइडर होस्ट नेम को सेलेक्ट करना है और यहाँ लिख देना है dns.google सारा स्मॉल में और इसे सेव कर देना है। इसे हमने जैसे कि सेव कर रखा है पहले से। अब आइए वाईफाई बंद करते हैं। हम आ गए हैं जियो पे। देख लीजिए मेरा फर्स्ट सिम मेरा जियो है। अब हम लोग जियो पे आ गए हैं। अब इसके बाद PUBG खोलते हैं हम लोग। अब PUBG खोले हम लोग, ये हमारा PUBG खुल गया। आइए दिखाते हैं आपको। जैसे कि ये तो पता होगा आप सभी को कि अगर आपकी आवाज़ जा रही होती है तो आपके माइक के बगल में ब्लिंक करता है। ये आ गए हम लोग एना ट्रेनिंग के फर्स्ट मैच में। यहाँ जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे हम बोल रहे हैं तो यहाँ देखिए साउंड जा रहा है। भाई नंबर 4 मेरी आवाज़ आ रही है? चलो भाई, थैंक यू। Let's go। तो आप सभी देख सकते हैं कि आवाज़ जा रही थी मेरी। The blue team has scored for the first time। इसी तरह कभी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा, जो VPN के कारण जो वो होता था पिंग हाई होती थी वो ठीक हो जाएगा आप सभी की। चलिए हम लोग अब एग्जिट करते हैं। चलिए, थैंक यू। मेक श्योर टू hit like, subscribe and bell button।